हाउ टू फिक्स सैमसंग M21 लो साउंड प्रॉब्लम। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का तिकराज यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, अगर आपका जो साउंड है मोबाइल का, अगर वो दोस्तों लो है, ठीक है, अगर काफ़ी ज़्यादा लो है, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स कर सकते हैं, आज के इस वीडियो पर मैं आपको इसी के रिगार्डिंग पर सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। ठीक है, वीडियो को अंत तक देखिएगा। मैं आपको जो भी यहाँ पे सॉल्यूशन बताने वाला हूँ उसको आप फॉलो कीजिए, तो आपका प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। तो दोस्तों, कई बार क्या होता है, हमारे जो डिवाइस हैं, ठीक है, उसके सॉफ्टवेयर की वजह से या फिर कुछ प्रॉब्लम्स हो जाने की वजह से यहाँ पे हमारा जो वॉल्यूम है वो काफ़ी ज़्यादा लो हो जाते हैं। ठीक है, या फिर दोस्तों अगर आपको वॉल्यूम ज़्यादा इंक्रीज़ करना है, ठीक है, जो कि बाय डिफ़ॉल्ट दिया हुआ है वॉल्यूम लेवल, आप उससे ऊपर सेट करना चाहते हैं, तो उसका भी मैं आपको कुछ यहाँ पे जो है बता देता हूँ। ठीक है, कैसे आपको ये चीज़ करना है। तो बस दोस्तों, आप इस वीडियो को देखें और जानिए प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को क्लिक करें, और अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको करना क्या है, आप अपने मोबाइल को रिस्टार्ट करें। रिस्टार्ट करने के बाद दोस्तों आप चेक कीजिए कि आपके जो मोबाइल है, ठीक है, उसमें अगर कोई बैड एप्लीकेशंस है वो कई साउंड आपका ले तो नहीं रहे। तो अगर दोस्तों ऐसा कोई भी एप्लीकेशंस जो कि आपने अननोन वेबसाइट से इंस्टॉल कर रखा है मोबाइल पे, तो आप उनको डिलीट कर दीजिए जल्दी से। ठीक है, डिलीट करने के बाद दोस्तों मोबाइल पे से कैश और जंक फाइल्स क्लीन अप कीजिए। क्लीन मास्टर की मदद से भी आप कर सकते हैं। और उसके बाद दोस्तों चेक करके देखें, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है। अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होते तो जाइए अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में और टाइप कीजिए दोस्तों यहाँ पे क्लियर स्पीकर। ठीक है, क्लियर स्पीकर करके आपको टाइप करना है। उसके बाद दोस्तों आपको इस तरीके का कोई ऑप्शन मिल जाएगा, तो आप उसको सिंपली इंस्टॉल कीजिए मोबाइल पे और इसको फुल वॉल्यूम पे प्ले कीजिए। इससे क्या होगा दोस्तों, आपके मोबाइल पे एक वॉइस प्ले होगा। ठीक है, तो उस नॉइज़ की मदद से दोस्तों आपका स्पीकर में अगर कोई डस्ट है, अगर कोई प्रॉब्लम है, तो उसको फिक्स कर देते हैं। ठीक है, तो इसको इंस्टॉल करके आप फुल वॉल्यूम पे प्ले कीजिएगा, तो आपको प्रॉब्लम सॉल्व होते हुए नज़र आ जाएगा। तो आप दोस्तों इस प्रॉब्लम को यहाँ पे कुछ इस प्रकार से भी फिक्स कर सकते हैं। अगर इससे काम बन जाते हैं तो ठीक है। अगर इसके बाद भी दोस्तों आपको प्रॉब्लम आ रहा है, ठीक है, तो आपको नेक्स्ट सॉल्यूशन फॉलो करना है। नेक्स्ट पे दोस्तों आप जाइए मोबाइल के सेटिंग पर। उसके बाद दोस्तों स्क्रॉल डाउन करें एंड यहाँ पे मिलेगा जनरल मैनेजमेंट। स्क्रॉल डाउन करते हुए रीसेट पर जाइए और रीसेट ऑल सेटिंग पर क्लिक करके रीसेट सेटिंग पर क्लिक कर दीजिए, मोबाइल पासवर्ड भर दीजिए। ठीक है, इससे आपका सारे सेटिंग रीसेट हो जाएगा। और उसके बाद जाइए अपने साउंड एंड वाइब्रेशन पे वॉल्यूम ऑप्शन को सेलेक्ट कीजिए और आपका मीडिया जो वॉल्यूम है उसको आप पूरा इंक्रीज़ कर दीजिए। ठीक है, तो पूरा वॉल्यूम इंक्रीज़ करने के बाद दोस्तों आप चेक करके देखिए वॉल्यूम लाउड हो जाएगा और प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। बाई एनी चांस प्रॉब्लम सॉल्व ना हो तो मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट कर लीजिए। ठीक है, मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट करने के बाद आपका जो भी प्रॉब्लम्स है वो डेफिनेटली फिक्स हो जाएगा। चाहे तो दोस्तों आप यहाँ पे फैक्ट्री डेटा रीसेट भी कर सकते हैं। ठीक है, अगर आप फैक्ट्री डेटा रीसेट करने जाने चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों जहाँ तक मुझे पता है सॉफ्टवेयर अपडेट करने से ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे आप वॉल्यूम बूस्टर डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे आप सिंपली जाइए एक्स्ट्रा वॉल्यूम करके टाइप कीजिए, तो आपको कुछ एप्लीकेशंस मिल जाएगा। ये दोस्तों एप्लीकेशन यूज़ करके देखिए, काफ़ी अच्छे से काम करते। इंस्टॉल कीजिए मोबाइल पे और इसको सेट कर लीजिए। इससे दोस्तों आपको एक्स्ट्रा वॉल्यूम मिल जाएगा। ठीक है, आपका जो नॉर्मल वॉल्यूम है उससे कई ज़्यादा आपको वॉल्यूम एक्स्ट्रा मिल जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आपका लो वॉल्यूम का जो भी इशू है फिक्स हो जाएगा आपके मोबाइल से। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।